إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ومن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده ولا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد فقال الله تعالى في القرآن المجيد والفخار الحميد في سورة الإمران رقم سورة ثلاثة ورقم الآية 102 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون فقال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد في سورة النساء رقم السورة 4 ورقم الآية 1 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا فقال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد في سورة الأحزاب 33 رقم السورة ورقم الآية 70 وواحد وسبعين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم بلغوا عني ولو آية أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي میں تمام بزرگوں کا اور میرے نوجوان بھائیوں کا جو اس مسجد کے مصلی ہیں ان سب کا اسلامی طریقے سے استقبال کرتا ہوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میں نے اپنے جو خطبے کی شروعات کی اس خطبے کو خطبہ مسنونہ بھی کہا جاتا ہے یعنی وہ خطبات جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی عین سنت یہ خطبے کے جو کلمات آپ لوگوں نے سنے ہیں جو میں نے شروع کیا یہاں تک کہ قرآن مجید کی تین الگ مقامات کی میں نے آیت کی تلاوت کی یہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا مسنون خطبہ ہے جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بہت زیادہ اس کو دہراتے اور پڑھا کرتے اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس خطبے کو جمعے کے دن استعمال کیے ہیں یہی خطبہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب کہیں کوئی واعظ وغیرہ کرنا ہوتا کوئی اسپیچ کوئی تقریر آپ دینا چاہتے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس تقریر کی شروعات کی اسی خطبے سے کر رہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس خطبے کی تلاوت نکاح کے وقت کرتے تو اس کو نکاح کے وقت جو لوگوں کی شادیاں ہوتی ہیں تو انہوں نے اپنے خاصی کو پڑھتے ہوئے سنا ہوگا اگر شادی کی گڑبڑ میں نے نہیں سنا ہے تو کم سے کم آپ جان لیجیے کہ یہ بھی خطبہ ہے جو قاضی صاحب پڑھتے ہیں اپنے شادیوں کے وقت جو نوجوانوں کی شادی نہیں ہوئی ہے وہ یاد رکھ لیں اور یاد کریں کہ خطبہ قاضی صاحب ضرور پڑھیں گے انشاءاللہ پھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک اور سنت یہ تھی جو اتفاقا زمانے زمانے میں نہیں دہرائی جاتی کبھی کبھار رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے مسجد نبوی میں تشریف فرما ہوتے
और किसी का जनाजा लाया जाता तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद नबवी में डोले को बाजू रखते और यह खुतबा पढ़कर आप एक छोटा मोटा कब्र के अजाब पर आखिरत पर इन चीजों पर बयान नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस खुतबे को डोले को रखकर आप ये खुतबा पढ़ते और फिर उसके बाद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुछ नसीहतें फरमाते आदाब और आदाब कब्र के बारे में। कभी कभार इस खुतबे को रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब मैयत को खबर में उतारा खबर में मैयत को उतारकर मैयत पर मिट्टी डालने के पहले कहा तो ये सुन्नत हमारे पास बहुत कम हो चुकी है। लेकिन अगर आप लोग गौर करेंगे तो आखिर ये खुतबे के कलीमात में वो कौन सी अहम बात है जो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसे हर मौके पर इस्तेमाल कर रहे हैं। तो मैंने आज के अपने जुमे के खुतबे के लिए मुनासिब समझा कि चूंकि हम हर जुमा तो आते ही हैं मस्जिदों को, हर जुमा हमें यह खुतबे को सुनने का मौका मिलता ही रहेगा बार बार, तो इंशाल्लाह क्यों ना इसका मुख्तसर मफहूम आप लोगों के सामने पेश कर दिया जाए ताकि आप लोगों की जुमे की इबादत में मजा बढ़ जाए। अल्लाह के नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस मुबारका है, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं तुम लोग जब कभी भी कोई खिताब दीनी खिताब शुरू करो तो सबसे पहले अल्लाह सुब्हानहु व तआला की तारीफ बयान करो और फिर मुझ पर सलाम भेज दिया। लेकिन इस मसनून खुतबे में क्योंकि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद खुतबा पढ़ रहे हैं तो आपको दुरूद सलाम इसमें वहीं पर फौरी शामिल नहीं मिलता। लेकिन जुमे में आपने देखा होगा कि जब इमाम कुछ देर बैठते हैं बैठकर दोबारा खड़े होते हैं तो अक्सर सूरह अहज़ाब सूरह नंबर 33 की आयत नंबर 52 की तिलावत करते हैं। वो कौन सी आयत है जो इंशाल्लाह मैं भी आज पढ़ूंगा लेकिन आपको यही में ला रहा हूं ताकि आपको यही में रह जाए कि दुरूद भी भेजना नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सुन्नत मौकीदा है। इन्नल्लाहा व मलाइकातुहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। ये आयत जैसे ही पढ़ी जाती है तो सहाबा की एक सुन्नत होती कि फौरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर बड़े जोश से दुरूद भेजते और बीमारों की तरह खामोशते बढ़ते। मैं समझे तो भेजो ना अल्लाहुम्म सल्ली अला मोहम्मद व अला आलि मोहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहिम व अला आलि इब्राहिम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्म बारिक अला मोहम्मद व अला आलि मोहम्मद कमा बारकत अला इब्राहिम व अला आलि इब्राहिम इन्नका हमीदुम मजीद। ये जो मैंने दुरूद शरीफ पढ़ा सहाबा ने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जब ये आयत नाज़िल हुई तो पूछा बुखारी की रिवायत या रसूल अल्लाह ये हमको आप पर सलाम समझ में आ गया ये सलावात क्या है इसमें इन्नल्लाहा व मलाइकातुहु युसल्लूना अला नबी ये युसल्ली ये क्या है सलाम। तो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब में सहाबा को तालीम फरमाई कि इससे मुराद दुरूद इब्राहिम है जो तुम लोग नमाज में पढ़ते हो का मतलब दुरूद इब्राहिम सबसे अफजल दुरूद है इबादतों में सबसे अफजल इबादत एक इंफरादी क्या है किसी की तौहीद के बाद नमाज का मतलब जो अल्लाह के लिए सबसे अफजल इबादत है उसमें सबसे अफजल तरीके से जो दुरूद पढ़ा जाता है वह दुरूद इब्राहिम। तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वहां सलात से मुराद मुझ पर दुरूद इब्राहिम पढ़ना है और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स दुरूद इब्राहिम पढ़ता है मुझ पर मुकम्मल उसके हक में अल्लाह सुब्हानहु व तआला 10 नेकियां लिखते हैं 10 रहमतें नाजिल करते हैं और उसके 10 गुनाह सगीरा माफ फरमाते हैं। तो इस हदीस से एक दलील दूसरी भी आप लोगों को दे देता हूं। इसके अलावा आप अगर मेड इन इंडिया मेड इन चाइना मेड इन पाकिस्तान मेड इन श्रीलंका कोई और दुरूद डालेंगे तो 10 नेकियों से बढ़ के कोई नेकी का अजर नहीं मिल सकता क्योंकि जो सबसे अफजल जरूर है नबी ने क्या कहा उसको कितनी नेकियां। अब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिसको अफजल से 10 कह दिया क्या उससे बढ़ के कोई और दुरूद से 10 से बढ़ के नेकी मिल सकती है नहीं मिल सकती। तो ये क्लियर हो गया हमारे दिमाग में भाई ये क्लियर हो गया कि अल्लाह के नबी की नसीहत क्या है मुझ पर भी सलाम भेज देना खिताब में और शुरुआत किससे करना अल्लाह सुब्हानहु व तआला की तारीफ से। चलिए तो खुतबे मुसलमान की शुरुआत है उसकी तरफ आते हैं। क्या थी शुरुआत अलहम्द इन्ना अलहम्दुलिल्लाह इन्ना अरबी में कहते हैं बेशक बगैर कोई शक्ल शुमा के यकीन के साथ इन्ना अलहम्दुलिल्लाह तमाम की तमाम तारीफ सिर्फ अल्लाह रब्बुल आलमीन की।
यही शुरू किया ना, अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु, हम तेरी तारीफ बयान करते हैं, वनस्तईनुहु इय्याका नअबुदु व इय्याका वनस्तईनुहु, और हम तुझी से मदद मांगते हैं, हम तेरी ही तारीफ बयान करते हैं अल्लाह, बेशक तारीफ सिर्फ तेरी ही है और तुझी से हम मदद भी मांगते हैं। इन्ना अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु वनस्तईनुहु वनस्तगफिरुहु, और तुझी से हमारी मगफरत भी मांगते हैं। वनुमिनु बिही, और हम ईमान रखते हैं सिर्फ तुझी पर, नूमिन ईमान से, आमना आमनु बिल्लाह, नूमिनु बिही, और हम ईमान रखते हैं सिर्फ तुझी पर, वनुमिनु बिही वन तवक्कलु अलैह। जो लोग दीवार उठेगा लेकर नींद लगे और सामने देगी, यहां वजू करके आना पड़ता, और हम तुझ पर ही तवक्कल करते हैं, तुझ पर ही मुकम्मल भरोसा करते हैं। तवक्कल का लफ्ज आपने हमारे उर्दू जुबान में होता है ना, आपका कोई लफड़ा हो गया और मामला चले गया अदालत तक, तो आप किसको ठहराते हैं अपने मामले की पेशी के लिए? वकील को ठहराते हैं, यानी आपके वकील पर आप मुकम्मल भरोसा करते हैं कि नहीं करते हैं कि ये वकील मुझे इस मसले से छुड़ा देगा? आपने अल्लाह को तवक्कल जब कहा का मतलब, ऐ अल्लाह तू मेरा वकील है, मैंने अपने हर मामले पर खालिद पर भरोसा कर दिया, तवक्कल अलैक, और हमारा मुकम्मल भरोसा है अल्लाह से तुझ पर। इन्ना अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु वनस्तईनुहु वनस्तगफिरुहु वनूमिनु बिही वनतवक्कलु अलैक वनऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अन्फुसिना, और ऐ अल्लाह औज़ु बिल्लाह पढ़ते ना, औज़ु बिल्लाह से नऊज़, अरबी में ना लग गई, औज़ मैं पना मांगता हूं, नऊज़ हम सब पना मांगते हैं। इन्ना अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु, हम सब तेरी तारीफ बयान करते हैं, व नस्तईनुहु नस्तईनुहु, हम सब इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, हम तेरी मदद मांगते हैं, नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु, और तुझी से हम मगफरत चाहते हैं, वनूमिनु बिही, और हम नूमिन हम सब ईमान लाते हैं तुम पर, वनूमिनु बिही व नतवक्कलु अलैह, और हम सब तुझ पर भरोसा करते हैं, नऊज़ु बिल्लाह, और हम तेरी पनाह मांगते हैं, औज़ु बिल्लाह नऊज़ु बिल्लाह, हम सब तेरे से पनाह मांगते हैं, नऊज़ु बिल्लाह मिन शुरूरी अन्फुसिना, मेरे नफ्स के अंदर जो शरारत है ना मेरी, ये तो तू पैदा किया, नफ्स अम्मारा मेरे अंदर जो मौजूद है, जो बुरी नफ्स है जो मुझे भड़काती है, जो तेरी नाफरमानी पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नाफरमानी पर उभरती है, जो मेरे अंदर की एक बीमारी है नफ्स की, जो मुझे नमाजों से जो कोताही कराती है, नमाजों से दूर कर देती है, नमाज नहीं पढ़ने पर कभी कभार उकसाती है कि भाई आज एक बार आराम कर ले, एक आध नमाज छोड़ने से क्या जाता है, कभी कभार ये जो नफ्स मेरी कहती है कि भाई एक आध बार हराम खा लेने में क्या गया है, कभी कभार ये जो नफ्स कहती है कि भाई गाड़ी निकालने में क्या गया है, ये तो छोटी मोटी सुन्नत है, अब इससे क्या मसला खड़ा हो जाएगा, ये जो बदमाशी वाली मेरे अंदर की नफ्स है, ये जो मुझे उकसाती है कि जहन्नम में उछलू मैं, ये भड़बड़ाती है, मैं उससे तेरी पना कर रहा हूं, नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरी अन्फुसिना व मिन सय्यिआति आमालिना, और मेरे अंदर जो बुरे आमाल है मैं वो बुरे आमाल करने से तेरी पना मांगता हूं, व मिन सय्यिआति आमालिना व मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लह। दुआ तो सबने मांग ली, अब क्या कहा, वमई यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लह, सबके दुआ मांगने से वो कबूल हो जाए ऐसा जरूरी नहीं है, क्योंकि दुआ मांगने वाला दिल की किस कैफियत से मांग रहा है और सिर्फ जुबान कितनी हद तक में, इसकी गवाही अल्लाह के पास है, अल्लाह तो हमारे दिलों के अंदर की पूरी कैफियत जानता है, वमिन सय्यिआति आमालिना कह रहा है, नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अन्फुसिना कह रहा है, लेकिन दिल से सुधरने का इरादा नहीं है, कह रहा है तुमने सब कह रहे हैं, अब एक रिवाज बन गया है कि अल्लाह मुझे माफ कर दे, किस बात पर माफ करे उसे खुदे मानो, तो ऐसी जो कैफियत है अल्लाह ताला इसको क्या करेंगे, हिदायत की तौफीक दे देंगे, तो अल्लाह ने क्या कहा, ठीक है दुआ तुम्हारी बहुत अच्छी है, अब नसीहत मैं जो कर रहा हूं जरा सुन लो, क्या सुन लो, वमन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल, अगर मैं किसी को हिदायत दे दूं तो फिर उसे कोई गुमराह नहीं कर सकता,
हमारी युक्ति हूं, लेकिन अगर मैं किसी को गुमराह कर दू, हमारी युक्ति लू और मैं हार नहीं जाना, फिर उसके लिए कोई हादी नहीं मिलती होगा, कोई उसको हिदायत नहीं दे सकता अगर मैं किसी को गुमराह करूं। तो हमने फौरी अल्लाह के इस फरमान को सुनकर क्या कहा, माना शहद ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु वला शरीका लहु, हम गवाही देते हैं अल्लाह कि तू अकेला हमारा माबूद है, तेरा कोई शरीक नहीं है। शरीक से मतलब क्या होता है, ना तेरी जात में कोई तरह शरीक है, अल्लाह के जैसा और कोई अल्लाह नहीं, ना तेरे अस्मा व सिफात में कोई तरह शरीक है। मेरे नबी करीम हो सकते हैं, सूरह तौबा में अल्लाह ने कहा ना कि मेरे तुम्हारे नबी करीम है, तुम्हारे नबी रऊफ है, तुम्हारे नबी रहीम है। मेरे नबी रऊफ रहीम करीम हो सकते हैं, लेकिन अल करीम अल रऊफ अल रहीम सिर्फ तू, अल करीम मुकम्मल तौर पर कर्म करने वाला, अल रहीम मुकम्मल तौर पर रहम करने वाला, समझ रहे ना। हमने ये मुकम्मल सिफत से बंदा के लिए खालिश कर दी है, तो अल्लाह जो तेरे सिफात है उसमें तेरा कोई शरीक नहीं, तू खाली कर, तेरी जात खाली कर। हमें चल बोल लेगा, हम गवाही देते हैं अल्लाह, कोई अगर हमारा गला भी निकाल दे परवरदिगार, तो अल्लाह की कसम में गला कट जाएगा, लेकिन तौहीद से रुक नहीं होगा। ये तो दिलों में है हमारे, हमारे टुकड़े कोई कर दे, अगर हमें हमारे बिलाल रज़ी अल्लाह अन्हु होता है उसकी वो कुर्बानी याद है, गर्मा की कैसे हम बाहर देख रहे हैं, ऐसी गर्मी के इंसान की चमड़ी पिघल जाए, और इसी गर्मी में हमारे बिलाल रज़ी अल्लाह अन्हु को इसी सख्त गर्मी की रेत पर लिटाकर मालिक खींचता है बोलता है पलट, और कह एक बार कि अल्लाह का शरीक है, अल्लाह अकेला वाहिद नहीं है, वो खींचते जाता है, वो कहते अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह, अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह। तो हमको ये सोचना चाहिए कि ऐसी कोई मुसीबत अभी तक आई नहीं है, हमारी गवाही को हम एसियों में दे रहे, वो तो आजमाए नहीं गए जिस तरह सहाबा आजमाए गए। लेकिन ये सूरह बकरा सूरह नंबर 2 आयत नंबर 214 में अल्लाह ताला फरमाते हैं, क्या इन लोगों ने समझ रखा है कि इन्हें जन्नत में यूं ही दाखिला दे दिया जाएगा। अरे दुबई आकर कमाना इतना मुश्किल है, दुबई की जो है मरीना बीच के ऊपर और जुमेरा बीच के ऊपर घर बनाना बड़ा मुश्किल है, तो मेरी जन्नत को ये मरीना बीच और जुमेरा बीच से सस्ती समझे ले गया उतना लाभा, खाली अगर बोल दिया हम जन्नत में जाकर तब छक ली जाइए, आप जन्नत में चले जाइए बोलूंगा, वहां भेज दूंगा इनको जहां मेरे नबी और सहाबा सारी जिंदगी की कुर्बानियों के बाद है, जहां सहाबिया अल्लाह की खातिर शुक्र अदा किए जब उनका बच्चा अल्लाह के रास्ते में मारा गया, जहां सहाबिया सबर किए जब वो बेवा हो गई, जहां सहाबा के बच्चे शुक्र किए कि हमारा बाप फखर है अल्लाह तेरे लिए मारा गया, इनको तो टक्कर भी नहीं पड़ा कहीं, क्या ये समझते हैं कि इन्हें जन्नत में दाखिला यूं ही दे दिया जाएगा, हरगिज नहीं। इनसे पहले वाले जैसे आजमाए गए थे, अभी हम लोग तो इन्हें आजमाए नहीं हो रहे। सूरह अनकबूत की आयत नंबर 1, क्या ये समझते हैं कि इन्हें यूं ही छोड़ दिया जाएगा, इनके ये कहने पर कि हम अल्लाह पर ईमान लाए, ये आपको और मेरे को मौका दे सकते, ये कुरान मजीद हम अब रमजान आ रहा पढ़ते ना, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन रहमान रहीम मालिक यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु, वो तरावी के एक दौर के खत्म करने में सवाब जरूर है, लेकिन कुरान का मकसद है नुज़ूल सवाब नहीं। कुरान अल्लाह ने जो नाज़िल किया है, देखिए आप लोग नौकरी करते हैं कि नहीं करते हैं, नौकरी का मकसद छुट्टी लेना होगा, नौकरी करने का मकसद क्या है, मेहनत करना और जरूरियात के लिए कमाना। तो मालिक जो आपको नौकरी दिया उन्हें आप पर रहम था कि एक 4 दिन की छुट्टी दे दिया, हर हफ्ते में 1-2 दिन की छुट्टी ले ले या 1 दिन की छुट्टी ले ले, छुट्टी मिलती बल्कि कोई भी नौकरी करता, आज तक सुने किसी को मैं छुट्टी मिलती बल्कि मैं नौकरी करा, ऐसा हुआ आज तक, ऐसा खराब वाले को बेवकूफ बोलते होता है, कह रहे हो नौकरी का भी कौन करता, नौकरी वही करता आज इसको कमाने की पड़ी हुई है। तो सवाब के लिए कुरान अगर पढ़े तो ना सवाब ही देता अल्लाह ताला, ना हिदायत देता, कुरान अगर पढ़ना है हिदायत हासिल करने की, तो अल्लाह ताला बोले तो हिदायत हासिल करने मेरा सलाम पढ़ते सवाब ही देता, अरे सवाब मिलता है जब कुरान पढ़े तो हिसाब से मैं कुरान पढ़ता हूँ तो बेवकूफ बोलते अल्लाह ताला, हालांकि कह रहे मेरे सहाबा इसी सवाल पर नहीं चले रहे होते, मेरे नबी ऐसा नहीं करे रहे होते, मेरे नबी को सहाबा के तुम लोग इतनी मोहब्बत करने वाले, ये मतलब धाप के ऊपर आगे घोने के हो गए उसके अलावा। तो कुरान खाली सवाब को नहीं है हिदायत, इसके अंदर पूरी जिंदगी का मकसद है, तुम पैदा किए गए मकसद क्या है,
तुमको बड़ा किया गया मकसद क्या है, मुसलमान बना के पैदा किए मकसद क्या है, तुमको गैर मुसलमानों के बीच में रखे मकसद क्या है, तुमको कमाने की तौफीक के लिए दुबई तक भेज दिया तो कुछ तो मकसद होगा अल्लाह ताला की तरफ से। तो मकसद को समझना कैसे, कुरान को समझना, पैदा होते मकसद को कैसे समझना, कुरान को समझना, दोनों लेके अपने को खबर में उतारे तक क्या चीज हमारे लिए पूरी राह हिदायत है, यही कुरान है। तो सवाब को कुरान खाली नहीं पढ़ना, सवाब इंशाल्लाह मिले तो अल्लाह ताला, कुरान की नियत हिदायत होनी चाहिए, वरना कई जुमे आप लोग आ जाएंगे, कई रमजान जिंदगी के 50 रमजान 60 रमजान निकल जाएंगे, लेकिन जिंदगी के अंदर की जो बुराइयां हमारे अंदर नफ्स में है, क्योंकि कुरान को कभी हिदायत की नियत से देखा ही नहीं, इसीलिए कभी अल्लाह की तरफ से हिदायत नहीं, समझे कि नहीं समझे। तो अब इस एतबार से जब हम गवाही दे रहे हैं, वाला शहादत वाला इलाहा इल्लल्लाह, मैं गवाही देता हूं कोई माबूद नहीं है, कोई माबूद का मतलब जो इबादत होती है अल्लाह जमीन पर, मैं गवाही दे सकता हूं कि जितने भी इंसानों ने ये बुत बनाए हैं, ये खुदा ठहरा लिए हैं, ये खुदा हो ही नहीं सकते, मैं गवाही देता हूं कि इबादत सिर्फ अल्लाह सुब्हान व तआला की होनी चाहिए। मना शर्मन ला इलाहा इल्लल्लाह, फिर वो नशहत के अंदर एक अच्छा माना है, नशहत के अंदर माना क्या है, शहादत देना, शहादत माने गवाही, भाई जरा आप मेरे हक में शहादत दे दो अदालत में, कभी सुनेंगे ना उर्दू के अंदर जुमले, गवाही को शहादत बोलते। तो शहादत देने का मतलब क्या है मालूम, ऐने के सामने घर के मैं अपने आप को नहीं बोलना, अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह, मैं गवाही देता हूं, मैं पढ़ जाऊंगे कलमा, वह नशहत का माना है। अब जुम्मे के खुतबे में कुरान पढ़ी जाती है, इमाम पढ़ते ना अरबी का कलाम, तो वह इमाम जो कलाम शरीफ पढ़े थे उसमें कुछ पैगाम आता, तो अल्लाह ताला बोले मस्जिद के बाहर जाते जरा ढूंढो जॉन का है, रामू का है, पीटर का है, उनको पकड़ो, पकड़ के देख भाई तू भी तो आदम की औलाद है मेरे जैसा, क्यों जहन्नम के गड्ढे में जाने की तैयारी कर रहा, क्यों अल्लाह को छोड़कर किसी और की इबादत कर रहा, क्यों तू किसी और को माबूद बनाया, मैं तुझे गवाही देता हूं, मैं कहता हूं ला इलाहा इल्लल्लाह, ये गवाही जो बोले, हम गवाही देते हैं जो गवाही में नहीं है, जिनको नहीं मालूम है उनको गवाही देना है, जज को नहीं मालूम हुआ था क्या हुआ, जज बचता किसी गवाही में सुना था तमाम की गवाही में सुना, तो बाहर जगह मुसलमान को अल्लाह को नहीं मालूम है, जो पैदावार हम मुसलमानों की हुई है, पैदाइश गाँव में मुसलमानों के, अब हमको अल्लाह हर जुमे में नसीहत कर रहे हैं, माना शहादत ला इलाहा इल्लल्लाह और गवाही दे, हम गवाही देते हैं कि कोई माबूद नहीं है सिवाय अल्लाह ताला के, माना शहादत ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु वो वाहिद है, वला शरीका लहु उसका कोई भी शरीक नहीं है, माना शहादत अन्ना और हम गवाही ये भी देते हैं कि मुहम्मदन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अब्दुहु उसके गुलाम है, वह रसूल हूं और उसके रसूल है, क्योंकि अरब जो क्रिश्चियन और जीव होते ना ये लोग गॉड को अल्लाह होते, आप लोगों को मालूम है कि नहीं मालूम, आप अगर कभी अरबी बाइबल लेके देखेंगे जहां कहीं इंग्लिश बाइबल में गॉड का वर्ड आता है अरबी बाइबल में अल्लाह लिखते, मुसलमानों को सताने नहीं लिखते, उन्होंने अरबी जुबान के रिवाज में अल्लाह ही मशहूर था, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबूवत कौन से साल में मिली, 40 साल में मिली, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश के पहले उनके वालिद साहब का इंतकाल हो गया, हो गया, वालिद साहब का नाम क्या था, का मतलब क्या है, अल्लाह गैर मुसलमान अरब में भी मारू, अबू जहल ताबतुल्लाह को क्या बोलता था, बैतुल्लाह ही बोलता, कुफार मक्का काबे का तवाफ क्या बोल गया करते थे, बैतुल्लाह का तवाफ बोल गया करते, का मतलब अल्लाह का जो नाम है ये यहूद और ईसाई में भी मशहूर है, तो ये अपन जब गवाही दे रहे हैं नशहत व ला इलाहा इल्लल्लाह की, तो अल्लाह ताला बोल रहा है मेरे नाम की तो माबूद के तौर पर गवाही दे दी है, लेकिन इनको ये नहीं गवाही दो कि सिर्फ अल्लाह पुकारने से कुछ ज्यादा मेरे नबी का भी ईमान, ये कौन करेंगे, जो ईमानदारी है वो करेंगे, मना शहत वाला मोहम्मद अब्दुहु व रसूलुहु, और हम गवाही देते हैं कि कोई माबूद नहीं है अल्लाह के सिवा, मोहम्मद अब्दुहु अल्लाह के गुलाम बंदे और उसके रसूल हैं, मशहूर हदीस शरीफ हदीसी किताबुल्लाह, अरबी में हदीस का जो लफ्ज है, हदीस कहते हैं किसी भी जुमले को, अरबी जुबान में अगर कोई जुमला बोला जाए, कोई स्पीच दी जाए, कोई स्टेटमेंट है,
वो जुमले को, उर्दू में एक जुमला है, क्या क्या जुमला है भाई वो, तो अरबी में वो जुमले के लिए अरबी लफ्ज हदीस होता। लेकिन इस्लामी इस्तेलाह में क्योंकि अक्सर हदीस शरीफ का जो हदीस का लफ्ज है वो हम लोग आमतौर पर मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमानात के लिए इस्तेमाल करते हैं। लिहाजा चूंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमानात को हमने वाला लफ्ज से जोड़ दिया हदीस के, इसलिए उमूमन हम लोग हदीस का लफ्ज किसी और के फॉर्म के लिए इस्तेमाल नहीं करते। समझ गए? अरबी में जब आप हदीस इस्लामी इस्तेलाह में कहेंगे उससे मुराद क्या होगा? मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जुमला। सहाबा के कौल को अरबी में असर कहते हैं। तो अब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया? फइन्ना खैरल हदीसी किताबुल्लाह। तो आपको समझ कहीं माने गलत से निकाल लेना। अच्छा, नबी को गए सबसे अच्छी हदीस है मेरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, अल्लाह का कलाम है, माने समझे नबी की हदीस नबी का कलाम है, कुरान किसका कलाम है? वहां पे जो हदीस हुआ अरबी का लफ्ज आया उससे मुराद जुमला, उसका मुराद है तकरीर, उसका मुराद है किताब। तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या बोल रहे हैं हदीस में? फइन्ना खैरल हदीसी, अगर दुनिया में सबसे अच्छी कोई बात है, सबसे अच्छा कोई किताब है, सबसे अच्छा कोई जुमला है, वह किताबुल्लाह है। अल्लाह से अच्छी कोई बात कर सकता? मोहम्मद अजम भी नहीं कर सकते। मोहम्मद अजम तो अब जुहू और सुनोहू है, मेरे नबी तो वही करते हैं जो मैं उनको वही करता, वो खुद से कुछ नहीं कर सकते। तो किताब अल्लाह, अल्लाह की सिफत है। गोया या कुरान जब आप पढ़ रहे हैं तो गोया अल्लाह की एक मुकम्मल सिफत की तिलावत कर रहे हैं। इतनी अजीम नेमत हमारे घरों में रखी हुई है जिसको हम लोग अपने धूल के अंदर ये सावधानों में ला सकते हो, जिसको हम लोग कभी इस्तेमाल नहीं करना चाहते हमारी हिदायतों के लिए। क्या कहा रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने? फइन्ना खैरल हदीसी किताबुल्लाह व खैरल हदीय हदीय मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और अगर इस किताब अल्लाह पर अमल करने का कोई सबसे अच्छा तरीका है तो मोहम्मद रसूलुल्लाह। फइन्ना खैरल हदीसी किताबुल्लाह व खैरल हदीय हदीय मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वशर्रल उमूर मुहदसातुहा। जो कोई तुम हुक्म ऐसा देते हो या कोई ऐसी बात करते हो जो शर वाली है, शर वाला जुमला है या कोई बात नहीं है, वशर्रल उमूर मुहदसातुहा, ये तुम्हारे अपने जुमले हैं। वकुल्ला मुहदसतिन बिदा, ये तुम्हारे अपने तमाम जुमले इस्लाम के मामले में बिदअत है। वकुल्ला बिदअतिन ज़लाला, हर बिदअत ज़लालत और गुमराही है। वकुल्ला ज़लालतिन फिन्नार, और हर किस्म की ज़लालत पर जहन्नम की आग में छोड़ दिया जाएगा। ये मसमूर खुतबा शुरू का है। इसके बाद रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या करते हैं? कहते फकार अल्लाहु तआला फिल कुरान मजीद। अब कहते और बस सुनो, इसके बाद और फकार अल्लाह और फरमाया अल्लाह तआला ने, बस कहा अल्लाह तआला ने फिर कुरान मजीद कुरान करीम में कहा, कहा सूरतुल इमरान, सूरे इमरान में रकमुस सूरा, सूरे का नंबर 33 है, और रकमुल आया, आयत का नंबर नियावा इतनैन है यानी 102। क्या कहा? ये मशहूर आयत होते हैं औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, या अय्युहल्लज़ीना आमनु तक़ुल्लाह, ऐ लोगों जो ईमान लाए हो अल्लाह का तक़वा इख्तियार करो। हक्का तक़वा नहीं, कैसा इख्तियार करो? जिस तरह तक़वा हक करने का तक़वे का हक है उस तरह हासिल करो। किसी को भाई बाबा आया आपके वालिद साहब पे सलाम करो और दोस्त से सलाम करो, दोनों के सलाम में एक फर्क होता है, मैं जिससे सलाम का जुमला तो बराबर वही है ना, नहीं समझे आपको? सलाम करते हैं ना दोस्त, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू, वालिद को सलाम कर रहे हैं अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू, दोस्त को जब सलाम करते हैं आप बराबरी का जुमला हो सलाम में, मेरा दोस्त है सलाम वालेकुम, वालिद को करते मेरे वालिद है एहतराम शामिल होता, समझे कि नहीं समझे? दोनों में फर्क, एक जगह बराबरी हो गई दोस्त है मेरा, एक जगह मोहब्बत कुलूस एहतराम अदब, फिर दिल में नहीं है मेरे बाप को सलाम करो तो अल्लाह का नजर है कि नहीं है, मेरी वालिदा को सलाम करा तो मेरे बाप इस सलाम का अच्छा खुलूस के सलाम का अल्लाह अल्लाह जन्नत देने वाला है, माँ बाप को अच्छे एहतराम से है कि नहीं है हमारे दिलों में? तो सलाम का तो जुमला दोनों का वही है, लेकिन कैफियत है दोनों की अलग है। तो अल्लाह ने कहा हो सकता है कि तू मेरे बाप से डरता हो, तूने अपने बाप को देखा और बाप के सामने
सिगरेट नहीं पी, सिगरेट पीना हराम है, तो तू बाप के सामने छुप गया। हो सकता है तूने पुलिस वाले को देखकर चोरी नहीं की, तो तू पुलिस वाले से भी डरता है, लेकिन जब मुझसे डरने का मामला आ गया तो ये पुलिस वाले से अपने बाप से डरे ऐसा नहीं डरना है। उस तरह का जिस तरह मुझसे डरने का मुस्लिम और अल्लाह ताला ख्वाहिश कर रहे हैं कि ऐ मेरे प्यारे बंदो है ईमान वालों से कोई आयत की शुरुआत पुराने मजीद में कई आयत है या यूहन्नास बोलकर शुरू होती है, ऐ इंसानो बोलकर शुरू होती है, लेकिन यह कहना शुरू हुई या यूहन्ना आमनु। एक तो गौर करने की बात देखो कैसी है, ऐ ईमान वालों, ईमान वाले कौन होते, हिंदू होते, मुसलमान होते, ईसाई होते कि मुसलमान होते। अच्छा अभी आयत में कैसी अजीब बात आ रही है, या अय्युहल लज़ीना आमनु, गोया अगर अय्युहल लज़ीना आमनु को मैं कहूँ ऐ मुसलमानो, या अय्युहल लज़ीना आमनु ऐ ईमान वालो, इत्तकुल्लाह अल्लाह से डरो, हक़ तो बात ही जिस तरह डरने का हक है। अब ईमान वाले पहले से करना पड़ लिया ना, अब जुमला क्या बोला अल्लाह ताला आयत में, वला तमुतुन्ना, तुम ईमान वालों को मौत ना आए, इल्ला अंतुम मुस्लिमून, सिवाय इसके कि तुम मरते वक्त भी मुसलमान ही हो। यह बड़ी सख्त आयत है, अल्लाह ताला बोल रहे हैं कि ईमान के दावे करते मत करो जिंदगी भर, वो जो आखिरी यहां से निकल रही ना सांस उस वक्त की कैफियत सिवाय मेरे किसी को नहीं मालूम है। उस वक्त कम वक्त तुम मरते वक्त शैतान के हाथ से पानी का प्याला ले लिया या मेरे कलीमे पर रह गया सिर्फ मुझे मालूम है। मैं तुम्हें हजी जैसी बात करोगे, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं जब किसी को रूह कब्ज करने का वक्त आता है तो वो जो कैफियत है रूह कब्ज किए जाने की, उस वक्त बंदे और अल्लाह के दरमियान जो हो रहा है सिवाय वो उस बंदे और अल्लाह के कोई नहीं जानता। मरने वाले की जो मैयत का वक्त करीब आता है तो मौत के बिल्कुल करीब उसे शिद्दत की प्यास लगना शुरू हो जाती है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि इतनी शिद्दत की प्यास गोया वो सारी जिंदगी में कभी पानी ही ना पिया, और इस हालत में उसके सामने हजरत शैतान पानी लाकर कहते हैं देखा सारी जिंदगी तूने अल्लाह अल्लाह कहा, क्या हालत में एक बार तो कह दे अल्लाह एक नहीं है और ये पानी पी। अल्लाह के नबी कहते हैं जो कमबख्ती में अपनी जिंदगी गुजारा शैतान का वो क्या लेगा, और जो ईमान वाला है वो लाहौर पढ़कर कहता है कि कंबख्त मुझे भटका रहा है, और जब ये इम्तिहान गुजर जाता है तो नेक फरिश्ते बड़ी आसानी से उसकी रूह को निकाल लेते। ये जो लम्हा है सिवाय अल्लाह की जात के और उसके बंदे के कोई नहीं जाता। अल्लाह ने कहा वला तमुतुन्ना इल्ला वअंतुम मुस्लिमून, और मेरी तमन्ना है मेरे बंदे है मुसलमान कि तुझे मौत ना आए मगर इस हाल में कि तू मुसलमान रहे, कहीं उस पर शैतान के हाथ से प्याला लिया कब गया। समझे, एक सहाबिया रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मशहूर वाक्य है, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इत्तला मिली कि एक सहाबिया रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मिजाज बड़ी खराब है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की यह आदत में से था, आपकी सुन्नत सुन्नत अजीम आपकी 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 नेक फितरत थी सुभानअल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, आप तो गैर मुसलमानों की मिलाद खुशी करते जाते, तो ये तो सहाबिया रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मामला है। नबी के सहाबा कोई छोटी जात नहीं है, ये तो सहाबा को कहा ही दिया गया कि अल्लाह ने वो सहाबा यानी वो मुसलमानों को इस काबिल समझा जिसे मेरे नबी की सोहबत मिल जाए। हमको और आपको 1430 साल बाद पर ला करके बोले कि तुम लोग बेटा जब रहते तो मुनाफे रहते तो काफिर रहते, तुम्हारे पर रहम करा 1430 साल बाद पर, मगर जब तो बड़े बड़े मसले मेरे नबी को खड़े करते थे अल्लाह का रहम है तो 1430 साल बाद खड़ा करा, क्योंकि ईमान की कमजोरी अल्लाह को मालूम थी। तब वो सहाबा के जरिए की ईमान का क्या होगा कि नबी की सोहबत में वो सहाबा मौजूद है। कैसे सहाबा, जंगे बदर के मौके पर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह रहे हैं, अच्छा जंगे बदर कैसी हालत में हुई, ये गर्मी जगह है ना ऐसी गर्मी इससे भी बढ़ जाती होंगी, अब ये गर्मी के अंदर कोई एसी भी नहीं है, नंगे पांव है, रोजों की हालत में है, रमजान के रोजे, अब जंगे ले जा रहे ना घोड़े बराबर है ना हथियार बराबर है, पैदल चल रहे हैं सहाबा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ। और कभी अगर आप लोग उमरे को गए तो गौर करो मदीने की जो पहाड़ियां हैं उसकी एक अजीब खुसूसियत है,
वो सिर्फ मदीने के पहाड़ों की खुसूसियत है। उन पहाड़ों पर छोटे छोटे बंदे जो चुभने वाले होते तरह में, वो पहाड़ पर से निकले हुए होते थोड़े थोड़े, अब वो पहाड़ों पर साहबा नंगे को जा रहे हैं। क्या इसीलिए साहबा है नंगे को जाकर मौका आ गया। तब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देख ली कि जो शिद्दत है इस जंग की, मेरे साहबा कमजोर हालत में है, हथियार नहीं है, धूप तिलतिलाती धूप है, अब कल सुबह से लड़ाई होने वाली है, कुफ्फार मक्का जबरदस्त तरीके से आए गए हैं, उनके साथ औरतें भी हैं, नाच रही हैं और गा रही हैं, उनके साथ खाने पीने का पूरा सामान है, उनके पास खैमे पड़े हैं जिसमें आराम से रह रहे हैं। अब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने प्यारे साहबा से पूछा, ऐ मेरे साहबा, क्या कल तुम लोग मेरा साथ तो नहीं छोड़ो? जंग की शिद्दत है, धूप तिलतिलाती है, बर्दाश्त के बाहर हालात है, कहीं आए वक्त पर मेरा साथ तो नहीं छोड़ोगे? क्या कहा साहबा ने, अल्लाह के नबी, हम मूसा के सहाबी हैं। क्या कहा? अल्लाह के नबी, हम मूसा के सहाबी नहीं है जिसने लड़ाई के वक्त पर कहा है मूसा तू और तेरा रब जाकर लड़, हम नहीं आएंगे। अल्लाह की कसम है नबी, पहले हमारा गला गिरेगा, पहले हम पर तीर चलेगी तो तब आप तक आ पाएंगे, हम आपको नहीं छोड़ पाएंगे। हम तो आपके सहाबा समझे, ऐसे सहाबा में से एक सहाबी को तबियत खराब हो गई। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि मिजाज कुर्सी के लिए चलते हैं। मिजाज कुर्सी करने गए वहां पर, जब वहां पर गए तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आहिस्ता करके खरीद गए, कुछ गुफ्तगू उनसे की, सहाबा से कहा चलो मैंने मिजाज कुर्सी करी, पलट पलट कर कुछ दौर दूर पर जाते हैं, मशहूर वाकया है, आप जरा आगे निकले और इत्तला मिली के सहाबी का इंतकाल हो गया और उनके कान से नाक से और मुंह से खून बह रहा है। रसूल अकरम पलट कर आते हैं, कहते हैं कि जब मैं उसके पास गया तो मैंने उससे पूछा बता क्या हुआ है। उसने कहा ऐ अल्लाह के नबी, या अय्युहल्लज़ीना आमनू तक़ुल्लाह हक़्क़ तुक़ातिही वला तमूतुन्ना इल्ला वा अंतुम मुस्लिमून, ये आयत की तिलावत जब से मैंने आपसे सुनी है मेरे अंदर की कैफियत बदल गई, मुझे हौल होती है, मुझे रक्त खौफता ही हो गया है मेरे नबी, मुझे खौफ हो गया है कि कहीं मैं मुसलमान मरूंगा कि नहीं, ये खौफ मुझे बड़ा परेशान कर रहा है नबी। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कान में कहा कि ये खौफ को अपने ऊपर रहने दे, लेकिन अल्लाह के रहमत की उम्मीद तुझसे मत छोड़, अल्लाह रहम जरूर करेगा लेकिन उस खौफ को अपने पास रहने दे। नबी कहते हैं उसने अल्लाह से इतना डरा कि उसका दिल अंदर फूट गया। या अय्युहल्लज़ीना आमनू तक़ुल्लाह हक़्क़ तुक़ातिही, अरे लोगों ने ईमान लाया अल्लाह से डरो, इस तरह उससे डरने का हक है। अल्लाह तुम्हारे घर के बाजू का कोई पड़ोसी या कोई रिश्वतखोर पुलिस वाला नहीं है जिसके हाथ में नोट छपा दी हो अपना मामला से। अंबिया खौफ खाए अल्लाह से, रसूल खौफ खाए, तहज्जुदों में रो रोकर दुआएं मांगे हैं अपनी अपनी मकर। या अय्युहल्लज़ीना आमनू तक़ुल्लाह हक़्क़ तुक़ातिही वला तमूतुन्ना इल्ला वा अंतुम। दूसरी आयत मैंने जो तिलावत की, जो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मसनून खुतबे से है, वो सूरह निसा सूरह नंबर 4 की पहली आयत, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहा नासु तक़ू रब्बकुमुल लज़ी ख़लक़कुम मिन नफ़्सिन वाहिदा। देखो पहले उसने खिताब किससे था, या अय्युहल लज़ीना आमनू से था। सूरह निसा की आयत नंबर 1 में जिससे खिताब है, या अय्युहन नास, ऐ तमाम इंसानों, या अय्युहन नासु तक़ू, डरो, या अय्युहन नासु तक़ू रब्बकुमुल लज़ी, उस रब की जात से, तुम्हारे रब की जात से डरो, ख़लक़कुम मिन नफ़्सिन वाहिदा, जिसने तुम सबको एक ही नफ्स एक जान से पैदा किया, वख़लक़ मिन्हा ज़ौजहा, और उस एक जान से तुम्हारा एक जोड़ेदार बनाया, एक जान से हमने तुमको पैदा किया, उस जान का एक जोड़ा बनाया, आदम हव्वा, ख़लक़कुम मिन नफ़्सिन वाहिदा وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, और उस एक जोड़े से उनकी कई औलादें हमने फैला दी मर्द और औरतों की शक्ल। कभी गौर करें आज दुनिया की पॉपुलेशन
लगभग 6 बिलियन है। 1 बिलियन का माना होता 1000 बिलियन, 1 बिलियन 10 लाख कुब, 10 लाख का 1 मिलियन, 1 बिलियन 1000 बिलियन का 1 बिलियन। दुनिया की आबादी 6 बिलियन, आटा पर हवा की औलाद है 6 बिलियन। अब ये कितने जमाने से चलते आ रहे अल्लाह को मालूम, कितने जमाने तक चलने वाले हैं अल्लाह को मालूम। अपने को कहा जा रहा है कि तू दुनिया और कायनात की कोई भी मशीन ला ले, उन्हें ऐसा प्रोडक्शन नहीं कर सकती रे पागल, तेरी औकात मिले नहीं करने। तो डरो उस रब की बात में जिसने एक चांद है मौजूदा दिखा दिया, ये अपने कुदरत की निशानी दिखाई कि एक मर्द और एक औरत ने कहा इंसानों को सौ साल से चला रहे हैं अल्लाह पाक, सवाल से जो लोग पीछे बैठकर तसालून बिही वल अरहाम, तुम उसकी जात के नाम से आपस के रिश्ते जोड़ते हो। तसालून सवाल करते हो, वत्तकुल्लाहल्लज़ी तसालून बिही वल अरहाम, उस जात का नाम लेकर तुम सवाल करके आपस के रिश्ते जोड़ते हो। आपस के रिश्ते कैसा जोड़ते हैं? मेरी माँ और मेरा बाप दोनों अजनबी थे, अल्लाह के नाम को बीच में लाकर मियाँ और बीवी बने, उसके बाद वो बिस्तर करे तो मैं हलाल बच्चा पैदा हूं। हम सबके लिए यही हुआ ना, किसके नाम से वो दो मत वो औरत और मत मिले, किसका नाम लाए बीच में? धर्म उस रब की जात से जिसका नाम लेकर आपस में रिश्ते लाए। ये रिश्ता कायम हुआ तो एक रिश्ता दूसरे इंसान से बना, मेरे लिए कोई मामू बना तो मेरे लिए कोई चाचा बना। अब मेरा मामू और चाचा ये मेरे लिए दोनों भी रिश्तेदार हो गए, मैं एक इंसान मेरे लिए दो रिश्ते आ गए। ये दो रिश्ते किसके नाम की वजह से? अल्लाह का नाम लेकर मेरे माँ बाप के लिए रिश्ते आए। धर्म उस रब की जात से जिसका नाम लेकर तुम आपस में रिश्ते कायम करते। तो इसमें नसीहत की जा रही है मर्द आदमियों को, देख जिस बच्ची को तू अपने पास ला रहा है ये बच्ची कल तक तेरे लिए अजनबी थी, तेरी बीवी बन के आ रही है, इसके माँ बाप ने इसे पाला पोसा और बड़ा कर दिया, इसके माँ बाप ने इसे गुलूगियत तक पहुंचा दिया। अब तू अपने घर को कोई लौंडी या काम करने वाली को नहीं ला रहा है, वो इस नियत से तेरे पास नहीं आ रही है कि तेरी घर की गुलाम बन जाए, वो तो तेरे पास अल्लाह के नाम की वजह से तेरे पास। कल तक मेरी बहन, कल तक मेरी माँ बड़ी हिजाब वाली जो किसी मर्द की तरफ नजर शायद ना डाली हो, आज मेरे बाप के पास चली जा रही है एक अजनबी शख्स के पास, अपने प्यारे लगते दिगर माँ बाप को छोड़कर। तो लाने वाले को कहा जा रहा है वत्तकुल्लाह, इसी के नाम से तुमको अपने पास ला रहा हूं, जुल्म मत करो। वत्तकुल्लाहल्लज़ी तसालून बिही वल अरहाम, जिसके नाम से तुम रिश्तों को जोड़ते हो। अरबी में रहमान को कहते हैं, अल्लाह की सिफत है ना अर रहमान अर रहीम। आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा बुखारी शरीफ में फरमाती है रिवायत के मुताबिक बुखारी की, अल्लाह का जो सिफत रहमान और रहम है रहीम है, ये अरबी के लफ्ज रहम से निकला है रहमान। ये रहमान की बड़ी अहमियत है मालूम है, बच्चा माँ के रहम में 9 महीने था बोलते ना, ये मां के रहम से ही रहमान की सिफत है। ये रहम क्या है, इसकी खासियत? अरबी में रहम के बड़े अहम माने हैं। रहम अरबी में कहते हैं ऐसी जगह को जहां पर अगर कोई चीज को रख दिया जाए तो वो चीज के जो जरूरियात है बगैर उसके मांगे के रखने वाला पूरे होगा। समझे जी, मैं समझाओ तुझे बड़ी अहम बात बता रहा। रहम कहते हैं कोई ऐसी जगह को जहां पे अगर मान लो किसी ने कोई चीज रख दी तो जो चीज को रखी है उसकी जो जरूरत है ये चीज मांगती नहीं, रखने वाला खुद पूरा कर देता। अब इसको माँ का रहम क्यों कहा गया? क्योंकि माँ के रहम में बाप के नुस्खे को ठहराया किसने?
अभी कभी अगर साइंस से अगर आप पढ़ेंगे ना, ये हम इंसान जैसा पैदा हुए चक्कर खा के बेहोश में आते कि अल्लाह बेशक तेरी कुदरत है, तबारक अल्लाह आसन उठा ले, सिवाय तेरे इतनी प्यारी खिलकत इंसान की कोई और कर ही नहीं सकता। हमारे जो सूरह क़यामा में अल्लाह ताला कहते हैं, सूरह क़यामा सूरह नंबर 75 में अल्लाह ताला फरमाते हैं, मैं इंसान अपनी पैदाइश को भूल जाएगा, मुझे मामूली नुतफा था, मामूली नुतफा जो तेरे बाप ने तेरे माँ के रहम में टपकाया और फिर हमने उसको ठहरा कर तुझे पैदा किया। तो ठहरा कर पता क्या देखो बोले मालूम है, आज मॉडर्न साइंस अपनी क्या बोल के मालूम है, वो जो गिरता ना नुतफा बाप का माँ के पेट में, तो 500 मिलियन जरासीम रहते हो, वो 500 मिलियन जरासीम में से एक जर्म मां के कई लाखों अंडों में से एक अंडे से मिलकर इंसान को पैदा, वो लाखों के गिरे मां के पेट में उसमें से एक ही का पैदा करने, बाकी के बाहर के निकल गए। अब वो जो एक जर्म पैदा होने के लिए जरूरी है ना, साइंस बोलती है वो खुद से नहीं बन सकता, उसको अगर बनाया तो एक कायनात को जितनी ताकत लगती बनाने उसकी ताकत वो एक जर्म के लिए रखती, ऐसे करो वहां को पैदा करा रब्बुल आलमीन, वो रहम कहीं क्यों बना गया। अब मां के पेट में हम पैदा हो गए, 9 महीने मां के पेट में रहे, अब अंदर से कभी अम्मा को बोले अम्मी जरा भूख लग रही नहीं, दूध पिलाओ, खाना खाओ तुम, जरा खाए तो मेरा भी पेट भरता, कभी बोले 9 महीने। कभी मां को बोले जरा ऐसा कहीं कुछ नहीं, इधर पलट के सोच इधर दब जा रहा हूं, बोले नहीं बोले। तो ये मां को कैफियत कौन दिया, कोई एक्सपीरियंस नहीं है, पहली बार अम्मा बन रही सवाल नहीं, चलो तजुर्बे से एक चीज सीख ली तो दूसरे को हूंगा, पहले को कोई तजुर्बा नहीं है, उन्हें पहले वक्त इतना ख्याल रखती तो मामूली एक थोड़ा पेट के अंदर बर्दाश्त नहीं कर सकते, 9 महीने तक तुमको मेरे को औरत बर्दाश्त करें। ये जो अपनी नस्ल को तू बढ़ाने एक औरत को लाया, डर अल्लाह की जात से और इसके ऊपर जुल्म मत करो। वत्तकुल्लाह अल्लज़ी तसालूना बिही वल अरहाम इन्नल्लाह काना अलैकुम रकीबा, बेशक यकीन जान ले कि अल्लाह तेरी छोटी से छोटी चीज से वाकिफ है, बखूबी वाकिफ। तू किस नियत से शादी कर रहा, तेरी नियत क्या है, तू उसके साथ मामला क्या कर रहा, यह सब चीजों के बारे में सोच ले, इसलिए उसमें निकालने भी पड़ी जाए। तीसरी जो मैंने आयत जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मसूर खुद की और जो आखिरी आयत थी वो थी सूरह अहज़ाब सूरह नंबर 33 की आयत नंबर 70 और 71। या अय्युहल लज़ीना आमनु तक़ुल्लाह, ए लोगों जो ईमान लाए हो अल्लाह से डरो, वक़ूलू क़ौलन सदीदा, और जब किसी से गुफ्तगू करने का वक्त आ जाए साफ सीधी गुफ्तगू करो, साफ सीधी गुफ्तगू मतलब बातों को धोखे नहीं करना, सीटी पे लिख रहे उसको पानी में डुबा के ऐसा मैं साफ सीधी गुफ्तगू ऐसा नहीं हो, मतलब लोगों को घुमा फिरा के उल्लू बना के बड़े बड़े तरीके से धोखे देने के बातें मत करो, कोई भी मामला है सीधी सीधी बात, रिश्ते की बात है, यहाँ कमा रहे अगर 5,000 तो 50,000 रखो दो पेपर पे, सॉरी 1-0 गलती से पड़ गया बात में रखो, जितने कमा रहे या लेबर है तो लेबर ही क्यों बोलो, मैंने अगर रखो बनाओ बना के धोखे देकर रिश्ते रखो, कूलो कौन सदीदा, लोगों को धोखे देकर कमाओ नहीं बोले, समझ रहे ना, बाद में हवा हो गया आप क्या कर लेते घर में आराम तो शादी कर लिया बोलो, तो अल्लाह तला बोलेगा ये बोले आया हर मामले में, हर मामले में झूठे सर्टिफिकेट लाके कमाए तो वो सर्टिफिकेट झूठा होने का भी गुनाह, पूरी जिंदगी की कमाई हराम, कूलो कौन सदीदा, साफ सीधी बात करो, और तुमको अगर साफ सीधी बात करने में डर हो रहा, मैं ऐसा बोला तो इन्हें मेरे को देख के आगे नहीं देता कि ये बच्चे मेरे को नुकसान होता कि क्या है कि, तो अल्लाह ताला वादा कर रहे तुम साफ सीधी बात करे तो देखो अल्लाह का क्या तोहफा मिल रहा है, यह आयत में बता रहे या अय्युहल लज़ीना आमनु तक़ुल्लाह अल्लाह का डरो वक़ूलू क़ौलन सदीदा, और साफ सीधी बात करो, अगर तुम लोग ऐसा करोगे अल्लाह तुमसे वादा करता है कि तुम्हारे जो मामले हैं उसकी इस्लाह अल्लाह की वजह तो फिर जो तुम गुनाह बकुम और अल्लाह तुम्हारे गुनाहों को भी माफ कर देगा, बात साफ सीधी करो, सीधी सीधी बात करो, जो भी करो युद्ध ले अल्लाह को वहां मालूम तुम भैया तो फिर तुम दोनों बकुम, अल्लाह का नाम लेकर लोगों को धोखे देते बस करो। आज हमारे पास क्या है, आम हमारी जो कौम है जो कोई अल्लाह और उसके रसूल का नाम लेता उससे फौरी मुतासिर हो जाता,
अल्लाह ताला बोले मासूम मेरे नबी की उम्मत को धोखे मत दे तुम मत, जो सही इल्म है बता, जो गलत इल्म है छोड़, कहीं देर से गलती होगी तो गलती हो गई बोल, लेकिन बात उतनी ही कर जितनी अल्लाह रसूल ने कही है। अपने मनमानी तफसीरें, अपने मनमानी फतवे ये सब मत दे, तोहमतें मत लगा, लोगों के जाती मामलात में अमल दखल मत दे, तेरा राज नहीं है ना तेरे बाप का राज है, तो अपनी जगह अपनी सोच आखिरत की खुद की फिक्र कर, दूसरों के जो मामलों में मुआ डाले थे मत फिर होके नसीहत कर। या ये लदीन आमनु तकुल्लाहा कूनु फदल सबीला युतलेह लकुम आमालकुम, अल्लाह तुम्हारे मामलों की बात है, वाया गफिर लकुम जुनूबकुम, और अल्लाह तुम्हारी मगफिरत से फरमाएगा गुनाहों की। वा मन युतिल्लाह व रसूलहु, और जिस किसी ने अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात कर ली, फकद फाजा फौजन अजीमा, तो बस समझो कि ये तो पक्का कामयाब हो गया। समझे कि नहीं समझे? ये कुरान मसनून खुतबा हमेशा पढ़ते थे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इस तीनों आयतों के अंदर अगर एक खास बात आप लोग गौर करें तो महसूस होगी, तीनों की आयतों में अल्लाह से डरने की बात है। या अय्युहा अल्लज़ीना आमनू तक़ुल्लाहा हक़्क़ा तुक़ातिही, या अय्युहा नासु तक़ू रब्बकुम अल्लज़ी खलक़कुम मिन नफ़्सिन वाहिदा वत्तक़ुल्लाहा अल्लज़ी तसअलूना बिहि। सूरह निसा की आयत नंबर 1 में तो दो बार अल्लाह से डरने की बात है। या अय्युहा अल्लज़ीना आमनू तक़ुल्लाहा क़ुलू क़ौलन सदीदा, अल्लाह से डरो, अल्लाह से डरो, अल्लाह से डरो। तो इंसान डरेंगे ना, अब डरेगा घर के बाहर नहीं निकलेंगे। सबसे अच्छा डरने का तरीका क्या है मालूम है? सबसे अच्छा डरने का तरीका जो शिर्क करके अल्लाह की जात को गाली दे रहा उसको जाके तौजीह कर रहा, मेरे को डर हो रहा है कहीं मेरे पे और तेरे पे दोनों पे भी अजाब आएगा। क्यों आएगा दोनों पे अजाब? क्योंकि बनी इसराइल की मेरे नबी एक रिवायत सुना के गए, नबी कहते हैं मुझे जिब्राइल अमीन ने बनी इसराइल का एक किस्सा सुनाया। जिब्राइल अमीन आकर कहते हैं ए नबी, अल्लाह कहता है कि ये खुदा आपको बयान करो, बनी इसराइल में अल्लाह ने कौम पर अजाब भेजने का फैसला किया और मुझे हुक्म दिया ए जिब्राइल जाओ और उस कौम को अपने पर पर उठाकर औंधे मुंह जमीन पर मारो। मैं वहां गया और ए अल्लाह के नबी मैंने वहां देखा कि एक बंदा अल्लाह की बेतहाशा इबादत में लगा हुआ, इंतहाई नेक बंदा। मुझे ख्याल आया कि अल्लाह की यह सुन्नत है कि जमीन पर अगर एक शख्स भी अल्लाह का नाम लेने वाला रहेगा तो अदब नहीं रहता हूं। यहां एक शख्स है नेक इबादत करने वाला, इंतहाई इबादतों में मशगूल, सदा नमाज में पढ़ रहा है, नौ की इबादतें कर रहा है, सब कुछ कर रहा है मालिक। अल्लाह ताला ने यह फैसला कैसे किया? कहीं मुझसे तो कहीं भूल नहीं हुई। मैंने अल्लाह से दरियाफ्त किया दोबारा, ऐ पाक परवरदिगार यहां एक तरह बंदा मौजूद है जो इतनी देखियों में मुलव्वस है, क्या फिर भी इस बस्ती पर अजाब लाओ? अल्लाह ने जवाब दिया जिब्राइल अजाब की शुरुआत उसी के वक्त से। हदीस कुदसी है, हदीस कुदसी माने वो हदीस जिसके रावी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कहने वाला हदीस अल्लाह होता है। जिब्राइल अलैहिस्सलाम परेशान हो गए, बोले अल्लाह उससे शुरू करो। कहा हाँ उससे शुरू कर, इसलिए कि ये शख्स इबादत है खुद के लिए करता है लेकिन बाजू अपने किसी मेरे बंदे को नहीं बताता कि वो भी अल्लाह ही की बात। डरने का उससे अच्छा तरीका क्या है कि बाजू वाले को नसीहत शुरू कर, उसका फायदा क्या होगा मैं बताता। आपको अगर एक बैठा के खुदों के खुद पे बयानों पे बयान दिए अच्छे हो जाओ हो गए अच्छे रहता अच्छे रहता, उन्हें ऐसा नहीं करता। उन्हें अचानक नबी का उनकी शान में गुस्ताखी का जुमरा हो कहता तुम्हारे नबी इतने शादियां नहीं होकर क्यों शौक था क्या होता ना उसके बोलते अंदर का खून खोलता। आपने ऐसा करना पड़ा तो आप क्या करते मालूम है? जवाब तलाश कर देता, जवाब तलाश करके उसको जवाब देते। फिर उन्हें एक बात बोलता मैं तुम्हारे नबी खुद से कुरान मना लिया, कुरान अल्लाह की किताब नहीं। हाँ ना उस बिल्कुल उसका जवाब तलाश करते तो इसमें फायदा क्या होता मालूम? वो गैर मुसलमान तुम्हारे को हिलवाना बना देता इस बात, और इन तुम्हारे को आना शुरू हो गया तो तकवा आना शुरू हो गया। तकवा कहां से आता? इल्म से आता। इल्म के लिए तो तकवा कहां से आएगा? मेरे को घोड़ा और घड़ा कब मालूम होगा? फिर मेरे को बताएंगे तू घोड़ा बोलते तू घड़ा बोलते हो? मैं तो दोनों को भी चार पाया होगा, दोनों भी चार पैरों के हैं, इन्हें गोरा है क्या इन्हें काला है क्या बोलो, इन्हें तगड़ा है इन्हें एक्सरसाइज करा कहते इन्हें नहीं करा बोलो, ऐसे दीवाने दीवाने बात करो। तो अल्लाह ताला भी तकवे क्या तेल मान से करोगे करेंगे ना इंशाल्लाह। क्या करते
हिम्मत से करो नहीं ये लाभ क्या करो एक तरफ मेरा खुतबा दे लिखा भी हिम्मत दावत का काम घर मुसलमानों को उन्हें देता है उनको तो बहुत गंदा लगा था करेंगे ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد मैं सही बुखारी जिल्द नंबर 4 के हदीस नंबर 667 का एक छोटा हिस्सा आप लोगों को सुनाया जिसमें रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया बल्लिगो अन्नी वलौ आया अगर मेरे बारे में या मेरे दीन के बारे में या अल्लाह उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में इस्लाम के बारे में एक बात भी अगर तुमको मालूम हो गई तो उसको पहुंचा दो जिसे ये बात मिली। ये नबी का हुक्म है आप लोगों के लिए, अब आपके हाथ में है अल्लाह और उसके रसूल के हुक्म पर अमल करना या उसे छोड़ देना, जन्नत में दाखिल होना या जहन्नम में कुछ देर गुजार के जन्नत में आना ही आपके हाथ में। वाजुर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अस्सलाम वालेकुम।